أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. آپ حضرات اگر تھوڑی دیر خاموشی اختیار کریں گے تو مجھے بات کرنے میں آسانی ہوگی, اور میرے پاس ٹائم بہت کم ہے, مجھے آدھا گھنٹہ دیا گیا ہے اور 15 منٹ اس میں آپ کے سوالات کے ہوں گے. آدھے گھنٹے میں داڑھ بھی گیلی نہیں ہوتی, ہمیں تو اسٹارٹ لینے میں آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے بیان شروع کرنے میں. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ ہم کوشچن اینڈ آنسر کا جو سیشن ہے وہ تھوڑا بڑھا دیں گے اور بات میں بہت مختصر کروں گا. بات کرنے کے لیے مجھے کم سے کم 1.5 گھنٹہ مجھے چاہیے ہوتا ہے تاکہ میں اپنا میسج ڈیلیور کر سکوں, آپ تک پہنچا سکوں. آپ لوگوں کے جوش و خروش کو دیکھ کے ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کا یہ خیال ہے کہ میں 4 شادیوں پہ بات کروں گا. تو اس خوش فہمی میں آپ نہ رہیں. میں جو آپ کے سامنے بات کروں گا وہ اس پہ بھی کروں گا انشاءاللہ, لیکن اس کے علاوہ بھی موضوعات ہیں. ابھی جو ہم نکلے ہوئے ہیں کراچی سے, 1 ہفتہ ہونے والا ہے ہمیں, یہ تو ہم نکلے ہوئے ہیں جو سیلاب آیا ہے نا ہمارے ملک میں, جو تباہی پھیلی ہوئی ہے, اس کے بارے میں لوگوں کو اویئر کرنا تاکہ لوگ وہاں جائیں, ان کے ساتھ تعاون کریں, ان کا دکھ درد بانٹیں. یہ مقصد ہے اس سفر کا. میں نے جو قرآن مجید کی آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, دیکھیے اس وقت 2 تہذیبوں کا ٹکراؤ ہے بہت شدید. آپ فیصل آباد کی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, بھائی ذرا خاموش ہو جائیں نا, بیٹھ جائیں آرام سے. صبح سے شام تک آپ سائنس پڑھ رہے ہیں, سائنس کے لیکچر سن رہے ہیں. یہ انسان کی ایک نفسیات ہے کہ وہ صبح و شام جو چیز سنتا ہے دیکھتا ہے وہی چیز اس کے اوپر بالآخر مسلط ہو جاتی ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کے ہر مسئلے کا حل اسی میں ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو ہمارے جو سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں, کیونکہ ایجوکیشن ہمارے پاس آ رہی ہے غیر مسلموں سے, اس کے یقیناً کچھ فائدے بھی ہیں لیکن کچھ سائڈ ایفیکٹ بھی ہیں. وہ سائڈ ایفیکٹس یہ ہیں کہ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اس کلچر کی تہذیب بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں, تہذیب بھی آہستہ آہستہ لے رہے ہیں. غلط تو نہیں کہہ رہا. دیکھیے جس کے پاس جو چیز ہوتی ہے اس سے وہ چیز لی جاتی ہے, جس کے پاس جو چیز ہوتی ہی نہیں ہے اس سے وہ چیز لینے کی کوشش کرنا حماقت ہے. انگریز کے پاس 4 شادیاں ہیں, مثال دے رہا ہوں, ایک مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے, ہیں تو یہ آپ وہاں سے لے سکتے ہیں. تو ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہم تہذیب میں بھی ان کو فالو کرنا ہم نے شروع کر دیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اہل کتاب کو, یہود و نصارہ کو فالو کرو گے, ایک وقت آئے گا یہاں تک کہ اگر کوئی کسی گوہ کے بل میں گھسنے کی کوشش کرے گا نا, کوئی گورا, گوہ سمجھتے ہیں نا یہ جو جنگلوں میں چھپکلی بڑی سی نہیں ہوتی, وہ بل میں گھستی ہے,
تو یہود و نصارہ اگر کسی گوہ کے بل میں گھسنے کی کوشش کریں گے تو نبی نے فرمایا کہ میری امت بھی یہی کام کرنے کی کوشش کرے گی۔ حالانکہ انسان کے لیے بل میں گھسنا یہ پرلے درجے کی حماقت ہے یا نہیں ہے؟ ہے تو بول دو یار، اگر نہیں ہے تو کہہ دیں کہ نہیں ہے، بھائی یہ مثال چینج کریں آپ۔ اچھا بھلا آدمی گھر میں بیٹھا ہوا ہو، صبح آفس جائے شام کو گھر آئے، تو گھر کے بجائے بل میں گھس رہا ہے کہ میں یہاں آرام کروں گا، ایک نمبر کا بے وقوف کہلائے گا کہ نہیں کہلائے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت یہ کام کرے گی اگر گورا کرے گا۔ یہ ایک مثال تھی کہ کتنا ہی الٹا کام اگر مغربی دنیا کرنا شروع کر دے تو ایک زمانہ آئے گا میری امت ایسی اندھی اور ایسی پاگل ہو جائے گی کہ وہ بھی یہ کام کرنا شروع کر دے گی۔ اور آج ہم اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ رہے ہیں، مغربی اقوام نے اپنے گھروں سے، اپنی سوسائٹی سے آسمانی کتابوں کو، آسمانی تعلیمات کو، پیغمبروں کی تعلیمات کو نکالا ہے۔ اس تعلیمات سے دستبردار ہونے کے نتیجے میں اس سوسائٹی میں حلال و حرام کا کانسیپٹ ختم ہو گیا۔ دیکھیں، حلال اور حرام یہ ٹرم سائنس کی ہیں یا مذہب کی ہیں؟ بولے نا بھائی۔ میں اکثر ایک مثال دیتا ہوں، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ چائنیز کتے کیوں کھاتے ہیں؟ کھاتے ہیں نا کتے، ہمارے ہاں کتے ہمیں کھاتے ہیں، چائنا میں الٹا ہوتا ہے، انسان کیا کھاتے ہیں؟ یعنی جو کتے کا کام تھا وہ کون کرنا شروع کر دیتا ہے، تو یہ الٹا کام ہے یا نہیں ہے؟ وہ ایک آدمی جو تھا نا، وہ کتے سے بات کر رہا تھا اسی کے اسٹائل میں، بھو بھو کر کے نا، جگل جگل۔ کتا کہتا ہے میں تو کتا ہوں، تجھے کیا ہو گیا، مجھے تو قدرت نے کتا بنایا، میں تو ایسی بات کروں گا، تو تجھے کیا ہو گیا۔ ہمارے ہاں کتے انسانوں کو کھاتے ہیں، چائنا میں انسان کیا کھاتے ہیں؟ کتے۔ لوگ اکثر یہ سوال پوچھتے ہیں کہ یار ان کو عجیب سا نہیں لگتا؟ بھائی ان کو عجیب سا اس لیے نہیں لگتا کہ وہ مذہب کو نہیں مانتے، ان کے ہاں حلال و حرام کا کانسیپٹ نہیں ہے۔ وہ یہ دیکھتے ہیں، ان کے ڈاکٹر یہ بتاتے ہیں کہ کتے میں پروٹین ہے یا نہیں ہے۔ وہ ہم پہ اعتراض کرتے ہیں کہ یار گائے میں جتنے پروٹین ہیں اتنے ہی کتے میں بھی ہوتے ہیں، تو کیا حرج ہے کھانے میں؟ کتے بھی کھا لیتے ہیں، مینڈک بھی کھا لیتے ہیں، ایسی ایسی چیزیں ہمارے ہاں بہنوں کی جائیدادیں کھاتے ہیں لوگ، لیکن کتے بلی نہیں کھاتے۔ یہ الحمدللہ یہ نہیں کرتے کہ ہم کتے بلی کھانا شروع کر دیں۔ وجہ کیا ہے کہ جب مذہب انہوں نے اپنی سوسائٹی سے نکالا تو حلال و حرام کا کانسیپٹ ان کی سوسائٹی میں ختم ہو گیا۔ مذہب انہوں نے اپنی سوسائٹی سے نکالا تو نکاح اور زنا میں فرق ان کی سوسائٹی میں ختم ہو گیا، کیونکہ میڈیکلی دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ مذہب کیوں ضروری ہے؟ ہم مذہب کو بچانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیے، انسان کی دو زندگی کے دو پہلو ہیں۔ میرے پاس وقت بہت تھوڑا ہے اور مجھے ایسا اتنا بہترین اور خاندانی قسم کا مجمع کبھی کبھی ملتا ہے، تو میرا دل چاہتا ہے میں ذرا تفصیل سے بات کروں، کیونکہ پکڑائی میں آنا آپ لوگوں کا بڑا مشکل ہے، اور آپ وہ لوگ ہیں، کل آپ کے ہاتھ میں قوم کی نبض ہوگی۔ آپ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کل آپ نے لیڈ کرنا ہے سوسائٹی کو۔ لیکن مجھے چونکہ آگے جمعہ بھی پڑھانا ہے، تو کوشش کروں گا تھوڑے ٹائم میں اپنی بات کو سمیٹوں، اور اس میں شادیاں بھی گھسیڑنی ہیں آخر میں ہم نے، تھوڑا سا وہ بھی ضروری ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ انسان جو ہے نا، انسان کی جو زندگی ہے اللہ نے جانوروں سے اس کو ممتاز بنایا ہے۔ انسان کی ایک مادی زندگی ہے اور ایک روحانی زندگی ہے، جس کو آپ تہذیب بھی کہہ سکتے ہیں۔
जानवरों की सिर्फ मादी जिंदगी होती है, जानवरों की कोई रूहानी जिंदगी नहीं होती। आपने कभी देखा शेर को जुम्मे के दिन नहा धो के टूथब्रश करके निकलाओ, कभी देखा आपने? है भाई, कुत्ते को देखा तमीज से बात करते हुए कभी? कभी देखा आपने? देखें, इंसान में सच्चे भी होते हैं। देखो, मादी जिंदगी तो जानवर और इंसानों की सेम है, उनको भी प्रोटीन चाहिए, विटामिन्स चाहिए, मिनरल्स चाहिए, हमें भी क्या चाहिए? हमें भी खुराक चाहिए, गोश्त हमें भी चाहिए, सब्जी हमें भी चाहिए। हिंदुओं को नहीं चाहिए गोश्त, वो नहीं खाते आमतौर पर, उनका मजहब है, लेकिन जनरली नॉर्मली तो दुनिया क्या खाती है? प्रोटीन लेती है गोश्त से। तो ये सब चीजें तो जानवर को भी चाहिए। इंसान और जानवर में बहुत बड़ा फर्क है तहजीब का। इंसानों में सच्चे भी होते हैं और झूठे भी होते हैं, वफादार भी होते हैं और बेवफा भी होते हैं। इंसानों में वादा खिलाफी करने वाले भी होते हैं, वादे निभाने वाले भी होते हैं। इधर मेरी तरफ तवज्जो रखें भाई आप लोग। इंसानों में ना शुक्रे भी होते हैं और एहसान फरामोश भी होते हैं। कभी आपने जानवरों में ये किस्में देखी हैं? इंसानों में डेढ़ होशियार भी होते हैं, पौने दो होशियार भी होते हैं, जानवरों में नहीं होता। जानवर को जिस फितरत में अल्लाह ने पैदा किया है ना, पहले दिन से जानवर उसी नेचर पे चलता है, अपने इख्तियार से कुछ नहीं होता। कुत्ते में अगर वफा है तो ये कुत्ते ने कहीं से ट्रेनिंग नहीं ली है, कहीं वर्कशॉप करके वफा सीखी नहीं है, वो बाय बॉर्न वफादार होता है। आप जब कुत्ते के सामने गोश्त डालेंगे, कुत्ता वफा में और शुक्र में दुम हिलाना शुरू कर देगा। यही वजह है कि कुत्तों की दो किस्में नहीं है कि अच्छे कुत्ते, वफादार कुत्ते और बेवफा कुत्ते। कुत्ता जहां भी होगा वो वफादार होगा, चाहे वो अंग्रेजों का कुत्ता हो, चाहे वो पाकिस्तानियों का कुत्ता हो। हाँ, ये जरूर फर्क है कि वहां कुत्तों को नहलाया जाता है, गले में लॉकेट डाला जाता है और जो कुत्ता पकड़ के खड़ा होता है वो कुत्ता लग रहा होता है उसके सामने। हमारे यहां अल्हम्दुलिल्लाह कुत्तों के साथ जो सलूक होता है उसमें कुत्ता कुत्ता ही लग रहा होता है। हमने ये फर्क खत्म नहीं किया। हम कहते हैं कुत्ता है तो कुत्तों की तरह रहे तो ठीक है। एक आलिम से किसी ने पूछा कि ये मुसलमान लोग कुत्तों से इतनी नफरत क्यों करते हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि एक गोरे ने पूछा ना, तो उन्होंने जवाब दिया कि हम कुत्ते से नफरत नहीं करते, लेकिन इतनी मोहब्बत भी नहीं करते कि उसको फैमिली मेंबर बना लें, क्योंकि हमारे यहाँ फैमिली के मेंबर्स पहले से होते हैं, बेटे बेटियाँ पोते दामाद बहुएं, ये सारे पहले से होते हैं, तो हमें कुत्तों की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनके यहाँ होते ही नहीं है। तो इसलिए वो कुत्तों वुत्तों से दिल बहलाते हैं। अल्लाह ने कौवे में चालाकी रखी है, सारे कौवे एक जैसे होते हैं चालाकी में। आप किसी कौवे के बच्चे से छेड़छाड़ की एक दफा कोशिश कर लें, आप कौवे को छोड़ेंगे, कौवा आपको कयामत तक नहीं छोड़ेगा। जहां भी आप गुजरेंगे वो फजाई अटैक आपके ऊपर करेगा, उनकी पाक फजाइया बहुत मुतहर्रिक है और उनमें इत्तेहाद इतना होता है ना, हालांकि उन्होंने इत्तेहाद पर कोई तकरीर नहीं सुनी होती। जानवर को अल्लाह ने जिस दिन से जैसा बनाया वो मौत तक उसी नेचर पे चलता रहता है। इसी को कुरान ने कहा, अहसन कुल्ल शैइन खल्कहु थुम्मा हदा। अल्लाह वो जात है जिसने हर चीज को बेहतरीन अंदाज से पैदा किया, फिर जो उसकी नेचर थी उसी नेचर पे उसने उसको चला दिया। इंसान में ऐसा नहीं है, जो जानवर बहादुर हैं वो बहादुर ही रहेंगे हमेशा। गीदड़ बुजदिल जानवर है, आप बहादुरी की कितनी तकरीरें उसके सामने करें वो कमबख्त बुजदिल का बुजदिल ही रहेगा। लोमड़ी चालाक जानवर है, आप कुछ भी करें लोमड़ी की चालाकी खत्म होने वाली नहीं है। लोमड़ी और शेर से मुझे एक चुटकुला याद आया, जल्दी से सुना देता हूं। एक शेर की शादी थी, तो उसने ना जंगल में शादी कार्ड बांटे, लोमड़ी के जिम्मे लगाया कि मैं जंगल का बादशाह हूं, मेरी शादी है, तो बारात में ना कोई घटिया और नीच खानदान का आदमी नहीं आना चाहिए। समझ रहे हैं बात को? मैं जंगल का बादशाह हूं भाई, मेरी शादी हो रही है तो मैं तो बड़ा आदमी हूं, तो मेरी शादी में
कोई घटिया जानवर नहीं आना चाहिए, चीते आए और भेड़िए आए, इस टाइप के जो जो जिनकी एक पर्सनैलिटी है वो लोग आए। तो जब शेर दूल्हा बना हुआ, शेरनी दुल्हन बनी हुई और ये बारात जा रही है, तो शेर की नजर पड़ी एक चूहे पे, वो बारात में नाच रहा है। शेर को बड़ा गुस्सा आया कि यार ये मैं बादशाह और ये घटिया घटिया किस्म के लोग मेरी शादी में आए हुए हैं। उसने लोमड़ी को बुलाया कि ये क्या माज रहा है भाई, ये घटिया आदमी मेरी शादी में क्यों आया है, और बड़ी नाच भी रहा है। फिर तो लोमड़ी उस चूहे को ना गिरफ्तार करके शेर के पास ले गई कि बादशाह सलामत, अब आप इससे खुद ही पूछे, मैंने तो इसको कार्ड नहीं दिया था। एक तो घुसा भी है चुपके से और ऊपर से नाच भी रहा है। शेर ने उसको कान से पकड़ के अपने सामने खड़ा किया और कहा कि तुझे शर्म नहीं आती, क्यों आए मेरी शादी में? चूहे ने कहा, ज्यादा बातें ना कर, शादी से पहले मैं भी शेर ही था, थोड़े दिनों में ना मैं तू भी यही होने वाली। तो खैर, मैं अर्ज कर रहा था कि जानवर को अल्लाह ने जैसा बनाया वो पहले दिन से वैसे का वैसा ही रहता है, लेकिन इंसान में ऐसा नहीं है। देखें, बकरी का बच्चा जब पैदा होता है ना, आप उसके सामने गोश रखें वो कभी भी उसमें मुंह नहीं मारेगा, आप उसके सामने आग का अंगारा रखें कभी भी उसके करीब नहीं जाएगा। इंसान के बच्चे के सामने आप आग का अंगारा रख दें, फौरन उठा के मुंह में डालेगा उसको। हालांकि इंसान ज्यादा ज़हीन है, लेकिन इससे पता चलता है इंसान को ट्रेनिंग और तरबियत की जरूरत है, जानवर को तरबियत की जरूरत नहीं है। तो जानवर अच्छे हैं या बुरे हैं, जैसे हैं पहले दिन से अल्लाह ने उनको वैसा ही बनाया। यही वजह है कि जानवरों से हिसाब और किताब नहीं है। ऐसा नहीं है कि अच्छे वाले कुत्ते जन्नत में जाएंगे और गंदे वाले कुत्ते कहाँ जाएंगे? जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि इन्होंने झूठ बोला था, इन्होंने वफा नहीं की थी। ऐसा नहीं होता। इंसान की एक रूहानी जिंदगी है, इंसानों में झूठे भी होते हैं अपने इख्तियार से और इंसानों में सच्चे भी होते हैं, इंसानों में मैले भी होते हैं, इंसानों में साफ सुथरे भी होते हैं। वो एक आदमी का बच्चा मैला इतना था, कम बहुत नहाता नहीं था कभी भी ना, तो वो अपनी बीवी से झगड़ रहा है कि तू इसको इतना लाड प्यार करती है, इतनी मोहब्बत देती है, कमबख्त ये जब नहाता है ना, जिस साबुन से नहाता है उसको सर्फ से धोना पड़ता है, इतना मैला है ये। तो ऐसे मैले हैं ना हमारी सोसाइटी में, नहाते नहीं है 6-6 महीने। और कुछ सफाई पसंद भी होते हैं, कुछ सच्चे भी होते हैं, कुछ झूठे भी होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं जो नाशुक्रे, जिस माँ ने पाला, जिस बाप ने सारी जिंदगी कमा के खिलाया, बूढ़े होते ही उस बाप को ओल्ड हाउस में जमा करा देते हैं। और कुछ ऐसे भी शुक्रगुजार होते हैं जिस माँ ने पाला, जिस बाप ने पाला, बुढ़ापे में उनके कदमों में जन्नत तलाश कर रहे होते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं झूठे एक नंबर के, आपके अलावा की बात कर रहा हूं, जो कहते हैं सिर्फ तुम, लेकिन बीसियों को उन्होंने ये कहा होता है कि सिर्फ तुम। ऐसे भी होते कि नहीं होते? और कुछ ऐसे भी सच्चे होते हैं, नेक होते हैं आप लोगों की तरह, कि जब सिर्फ तुम कह दिया तो इसका मतलब क्या है? सिर्फ तुम। तो ये आप जैसे नेक लोग यहां बैठे हुए, तो इससे हमें ये बात बहरहाल वाजे तौर पे पता चली कि इंसान में मुहज्जब लोग भी होते हैं और बद तहजीबे भी होते हैं। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? अच्छा, एक जल्दी से एक और बात आपसे मैं अर्ज करूं आपकी खिदमत में। तहजीब की डेफिनेशन क्या है? तहजीब को डिफाइन नहीं किया जा सकता, तहजीब महसूस करने की चीज है। मिसाल के तौर पर एक आदमी चर्स पीता है, मैं बार बार कह रहा हूं आप लोग के अलावा की बात कर रहा हूं, आप एकदम जोश में आ जाते हैं, मुफ्ती साहब कैसे हमारे बारे में कह रहे हैं, भाई आपके अलावा की बात कर रहा हूं, आपको थोड़ी मैंने कहा है। चरसी बद तहजीब तहजीब याफ्ता है या बद तहजीब कहलाएगा? बद तहजीब। शराब पीने वाला तहजीब याफ्ता है या बद तहजीब है? लेकिन आप शराबी से अगर बहस शुरू कर दो, यार तुम तो गैर मुहज्जब इंसान हो, तुम नशे में रहते हो, तुम पीते हो, और वो क्या इसमें क्या खराबी है? आप बहस कर सकते हो उससे दलाइल की दुनिया में? 6 महीने गुजर जाएंगे, आप बहस करते करते आजिज आ जाओगे, आप दलाइल की दुनिया में साबित नहीं कर सकते कि वो कहते हैं जब मैं टेंशन में होता हूं तो मैं पी के रिलैक्स हो जाता हूं, इसमें क्या खराबी है? अगर आप किसी झूठे को यह साबित करना चाहें कि झूठ बोलना बद तहजीबी है, दलाइल की दुनिया में आप ये साबित नहीं कर सकते। वो कह मैं झूठ बोलता हूं तो मेरी मेरी पर्सनल लाइफ है ना,
आप कहे तुम धोखा देते हो लोगों को, मैं अपने फायदे के लिए धोखा देता हूं, तो क्या है इसमें? अगर आप दलाइल से बहस करना शुरू कर दें, कयामत आ जाएगी, आप दलाइल से उसको, जैसे इसकी एक सादा सी मिसाल दूं, एक काले रंग का कौवा बैठा हुआ हो और आप ये बहस शुरू कर दो कि ये काला नहीं है, ये सफेद है, दूसरा कह रहा है भाई ये सफेद नहीं है यार, ये काला है, कह नहीं ये सफेद है, आप कैसे साबित करेंगे कि ये काला है? वो छह आदमी ले आया, सारे कह रहे हैं ये काला, कह रहे हैं सारे झूठ बोल रहे हैं, ये काला है, ये सफेद है। हम ये कहेंगे कि ये काला या सफेद होना ये महसूस करने की चीज है, जिसकी आंखें सही काम कर रही होंगी उसकी आंखें बताएंगी कि ये काला है ये सफेद नहीं है। तो जिसमें जो गैरत के सॉफ्टवेयर जो अल्लाह ने इंस्टॉल किए हैं ना, तहजीब के सॉफ्टवेयर, वो उनमें कोई वायरस जब तक नहीं आता तो वो देख के अंदाजा लगा लेता है कि शराब पीना बदतहजीबी है, शराब से बचना तहजीब है, चर्स पीना बदतहजीबी है, चर्स से बचना तहजीब है, झूठ बोलना बदतहजीबी है, झूठ से बचना, बोले ना आप लोग जुमला कंप्लीट करें यार, वो तहजीब है। ये महसूस करने की चीज, माँ बाप को ओल्ड हाउस में जमा कराना बुढ़ापे में इंतहाई दर्जे की बदतहजीबी है। ये कैसे अखलाक है यार कि आप सारा दिन थैंक यू से बात करते हो और अपने बूढ़े बाप को आप घर में रखने के लिए तैयार नहीं हो? एयर होस्टेस के अखलाक देखे आपने कैसे होते हैं? मैं तो जहाजों में बहुत मेरा सफर हुआ है ना, और एयर होस्टेस मुझे बताया कि हमने आपका एयर होस्टेस वाला बयान सुना हुआ है, मुझे खुद आके बताती है, बिल्कुल ठीक बयान है आपका। एयर होस्टेस से आप जितनी भी बदतमीजी करें, एक्सक्यूज उल्टा वही कर रही होगी आपसे, और बटन दबाते ही आ जाएगी। जैसे बटन दबाएंगे ना, फौरन चाय ले आओ, वो कभी थकती नहीं है कि सर आप अभी चाय पी आपने, अब आप बिस्किट मंगवा रहे हैं तो डुबो के खाएंगे किसमें आप ये बिस्किट? चाय आपने पहले पी ली, कोई इतराज करती है वो? घर में तो आप बेगम से लड़ते हैं ना कि बेगम तुम चाय मुझे पहले पिला दी, अब अलमारी से बिस्किट निकाल के ला रही हो तुम, इसका मतलब बिस्किट का खर्चा बचा रही हो तुम। लेकिन यही एयर होस्टेस जब घर में होती है और इसका मियां बुलाए या अब्बा बुलाए तो बटन पे पांव रख के खड़ा हो जाएगा, ये पुलिस आ जाएगी ये नहीं आएगी। बदतहजीबी है या नहीं है? तो बदतहजीबी ऐसी चीज है जो दलाइल से डिफाइन नहीं की जा सकती लेकिन महसूस की जाती। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कुछ चीजें मुझे, हमें दिल नहीं चाहता हम पब्लिक के सामने बयान करें लेकिन वो हमारी सोसाइटी का हिस्सा बनती जा रही हैं। अगर आप मजहब अपनी सोसाइटी से निकालते हो, आप जिस्मानी तौर पर बहुत तरक्की कर लोगे, रूहानी तौर पर कुरान के मुताबिक उलाइका कल अनआमी बल हुम अज़ल, कुरान कहते हैं ये जानवरों की तरह हैं अगर ये मजहब को फॉलो नहीं करते, बल्कि जानवरों से भी ज्यादा बदतर है, जानवरों से भी ज्यादा बदतर है ये। जिस सोसाइटी को आज हम फॉलो कर रहे हैं आप उनकी तरक्की तो देख रहे हो, रूहानी तौर पर जिस तरज़ुल का, बताओ कोई कितने फीसद लोग वहां शराब पीते हैं? बहुत बहुत कम लोग हैं जो शराब से बचते हैं। और देखें शराब का एक तसव्वुर वो है जो आप फिल्मों में देखते हैं, एक ओरिजिनल हकीकत में आप जाके जब देखते हैं तो वो बिल्कुल अलग है, वो फिल्मों वाला अलग है। फिल्मों में जब हीरो को दिखाया जाता है ना शराब पी के निकला हुआ है, हमारे यहाँ हर नौजवान कहता है यार मैं भी ऐसे पटाऊंगा भाई, मैं भी पी के जाऊंगा भाई, बड़ा अच्छा लग रहा हूं मैं। ओरिजिनल लाइफ में अच्छा नहीं लग रहा होता, बद तहजीबा, मुंह से राल टपक रही है, सड़ी हुई बदबू आ रही है, बीवियों को तलाकें दे रहा है, माँ पे चाकू उठा रहा है, ये ओरिजिनल लाइफ में शराबी का हाल होता है। और जिस दिन ना मिले उस दिन खोपड़ी उसकी आउट हो गई। वो एक शराबी था ना, फायर ब्रिगेड के हमले में था वो, उसने पी ली उस दिन और कहीं आग लगी हुई वो भी चला गया, लेकिन काम सबसे ज्यादा उसने किया, 20 बंदों को निकाल के ले आया ना वो तो, और फखर से कह रहा है देखा मैंने 20 आदमी निकाल लिए। उन्होंने कहा कंबाज सारा फायर ब्रिगेड का हमला तू निकाल के ले आया जो आग बुझाने के लिए गए हुए थे, जो आग बुझाने के लिए गए हुए थे उन्हीं को तू पी के उन्हीं को निकाल के ले आया। वो एक शराबी था, वो एक दिन हमेशा लेट नाइट घर आता था तो वो दीवार से टाप के आया, बीवी से छुप गया ना कि यार बीवी से कुट लगती थी रोजाना, तो फिर आज पी के आ रहा है लेट आ रहा है, तो ये ना ऐसे खिड़की से रोशनदान से आके कमरे में जाके बड़ी तमीज़ से ना लैपटॉप खोल के बैठ गया, जैसे बहुत ऑफिस का कोई वर्क रह गया वो मैं कर रहा हूँ, ताकि बेगम आएगी तो कहेगा मैं तो घंटों से यहाँ बैठा हुआ हूँ और देखो कितना नेक आदमी हूँ मैं। तो बीवी ने आके कहा कि फिर पी के आया है? उसने कहा नहीं बेगम मैं तो ऑफिस काम कर रहा हूँ। कह रहे कमबख्त फिर ब्रीफ केस खोल के क्यों बैठा हुआ है?
लैपटॉप की जगह क्या खोल के बैठा हुआ था। अब मुझे एक बात बताओ, शराब से मजहब रोकता है या मगरिबी कल्चर जिसको आप फॉलो कर रहे हैं वो रोकता है? इस्लाम रोकता है। आप अपनी सोसाइटी को शराबी बनाना चाहते हो ना, तो मजहब को छोड़ दो फिर आप। जिना करना बद तहजीबी है, जानवर निकाह नहीं करते, इंसानों की एक खानदान होता है। आप गधे से पूछें आपके वालिद मोहतरम का नाम क्या है, गधा बता सकता है? गधे को नहीं पता होता। क्यों? इनके पेरेंट्स का आपस में रिलेशन तो हुआ है, इनकी आपस में शादी बोलो नहीं हुई है। लेकिन आप यूरोपियन कल्चर में बहुत से गोरे देखेंगे, आपके फादर का नाम क्या है, वो कहेंगे हम लोग के अब्बा नहीं होते। इन लोग क्या होते हैं इनसे पूछ लो, हम लोग के बहुत से लोग ऐसे हैं अब्बा ही मार्केट से शार्ट हो गए। बताओ हमारे यहां मार्केट में चीनी शार्ट होती है, उस पर हमें वो लोग ताने देते हैं कि यार तुम्हारे यहां कभी चीनी शार्ट हो रही है, कभी पानी शार्ट हो रहा है। आज मैं हम लोग जुम्मा था, हम नहाने के लिए गए, नल का थोना पानी शार्ट, हम में से कोई भी नहीं नहाया जुम्मे के दिन, आज पानी शार्ट था। हमने कहा पानी क्यों शार्ट है, अभी सैलाब में इतना पानी आया। उन्होंने कहा बिजली शार्ट है, मोटर नहीं चल रही। तो हमारे यहां पानी शॉर्ट होता है, चीनी शॉर्ट हो जाती है, चावल शॉर्ट हो जाते हैं। यार ये बेगैरती का मसला नहीं है, ये गुर्बत है। अब्बा ही मार्केट से शॉर्ट हो जाए, खुदा की कसम ये बद तहजीबी है। समझ रहे हैं? अब्बा ही शॉर्ट हो गया, उनके यहां मार्केट में अब्बा कुछ के होते भी हैं, बहुत सौ के नहीं भी होते, ये इतना बड़ा इशू नहीं है। उनके यहां अब्बा है कि नहीं है, क्यों? सोसाइटी में शादी ब्याह का रिवाज क्या हो गया, खत्म। जानवरों वाला रिलेशन है, ये जो लिविंग रिलेशन आज यूनिवर्सिटियों में प्रमोट हो रहा है। देखो ये जवानी के चस्के और मजे, थोड़ी सी एज बढ़ने दो, तुम्हारी जिंदगी को अजाब बना देंगे ये चस्के और मजे। गोरे की जवानी से धोखा मत खाओ, उनके बुढ़ापे को जाके देखो। और खास तौर पर जो खवातीन लड़कियां यहां बैठी हुई हैं, मैं उनसे एक बात कहता हूं कि जो हुकूक इस्लाम ने आपको दिए ना, अंग्रेज औरत उसका तसव्वुर नहीं कर सकती है। वो तरसती है उस मोहब्बत के लिए जो औरत को यहां शौहर से और रिश्तेदारों से मोहब्बत मिलती है। आप उनकी जवानी को मत देखो। हमारे एक दोस्त जर्मनी में मेरा शागिर्द है, मास्टर किया उसने, उसका इरादा था फैमिली के साथ वहां रहूंगा मैं। कहते मैंने एक पार्क में एक बुढ़िया देखी, जर्मनी में ना एक बुढ़िया देखी, वो बुढ़िया वॉकर में एक गुड़िया लेके घूम रही है, डॉल लेके घूम रही है। कह रहे मुझे दूर से लगा कि ये एक बच्ची है, तो मुझे अच्छा लगा कि यार कोई तो है जो इसकी तन्हाई दूर कर रहा है, इसके भी गोद में कोई पोती नवासी कोई मिल गई बेचारी को। तो वहां बूढ़े बहुत ही अकेले, जापान में ना रेंट, हमारे यहां होती है ना रेंट ए कार, जापान जो दुनिया का तरक्की याफ्ता मुल्क है, मेड इन जापान किसी चीज पे लिखा हुआ हो आंख बंद करके ले लेते हैं हम, वहां रेंट ए बंदा, समझ रहे हो? बुढ़ापे में तन्हाई दूर करने के लिए बंदे मिलते हैं किराए पर के आए और बाबा जी के साथ बैठ के थोड़ी देर गपशप लगाएं, एक घंटे के पैसे लेता है वो, कोई उसको लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं होता बुढ़ापे में। और औरतों के हालात तो इससे ज्यादा, मैंने तो देखे हैं अपनी आंखों से, इससे ज्यादा खराब होते हैं। रंग रलियों पे जमाने की न जाना है दिल, ये खिजा है जो अंदाजे बाहर आई है। आप यूरोप से तरक्की जरूर लें, साइंस टेक्नोलॉजी जरूर लें, तहजीब में आप यूरोप को फॉलो करने की कोशिश मत करें। वो कहते हैं मैंने उस बूढ़ी औरत को देखा वॉकर में एक बच्ची को लेके घूम रही है, मुझे बड़ा अच्छा लगा, किसी गोरे की बूढ़ी के हाथ में कोई तो बच्चा नजर आया, कोई तो इसकी तन्हाई दूर करे। कहते हैं जब मैं करीब गया तो मेरे आंसू निकल गए कि वो बच्चा नहीं था, वो डॉल थी किसी ने, जैसे हमारे यहां बच्चियों को गुड़िया खेलने के लिए कोई खरीद के दे देता है, ऐसे ही किसी बुढ़िया को जब देखा कि तन्हाई में इसकी तन्हाई दूर करने वाला कोई नहीं है, तो किसी गोरे ने एक डॉल खरीद के उसको वॉकर पकड़ा दी कि इसी को लेके घूम, और बेचारी बुढ़िया वो उसी को लेके घूम रही है। वो कहते हैं मैंने पनाह मांगी, मैंने कहा मैं इस सोसाइटी में एजुकेशन जरूर हासिल करूंगा लेकिन अपनी फैमिली के साथ मैं यहां पर कभी भी नहीं रहूंगा, क्यों? मेरा बुढ़ापा भी फिर यही होने वाला है। आप छलनी से छाने कि आपने गोरे से क्या लेना है और क्या नहीं लेना, अगर ये आपने बंद नहीं बांधा और इसी तरह उस तहजीब को आपने एज इट इज कबूल कर लिया, आपका फैमिली सिस्टम
हमेशा के लिए तबाह बर्बाद। आप अच्छे डॉक्टर बन जाओगे, आप अच्छे साइंटिस्ट बन जाओगे, आप ना अच्छे बेटे बनोगे, ना अच्छे बाप बनोगे, ना अच्छे शौहर बनोगे, औरत ना अच्छी माँ बनेगी, ना अच्छी बीवी बनेगी, ना अच्छी बहन बनेगी। मुहज्जब होने के लिए डॉक्टर बनना जरूरी नहीं है, मुहज्जब बनने के लिए रिश्तेदारी जोड़ने वाला, सच बोलने वाला, बूढ़े वालदैन के साथ वफा करने वाला, कौम के लिए जान देने वाला। मुझे याद है आज से 10 साल पहले मैंने एक अमेरिकन फौजी का अफगानिस्तान में बीबीसी का इंटरव्यू सुना। वो लड़ रहे हैं अफगानियों से ना, अमेरिकन आर्मी की ट्रेनिंग का आप तस्वूर कर सकते हैं क्या हो सकती है, दुनिया की बेहतरीन आर्मी है। वो कह रहा है कि जब उससे बीबीसी ने इंटरव्यू लिया ना कि आपको ये पठानों से लड़ना कैसा लग रहा है यहां पे, अफगानों से लड़ना। भाई एक तरफ 42 कंट्रीज हैं नेटो के, दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनके पास खाने को रोटी नहीं, पहनने को कपड़ा नहीं। तो अमेरिकन फौजी से इंटरव्यू ले रहा है, उन्हीं का चैनल है, हमारा कोई इस्लामी चैनल नहीं है। मैंने ये इंटरव्यू खुद सुना। उसने कहा ये लड़ाई हमें बहुत टफ टाइम दे रही है। क्यों टफ टाइम दे रही है? आपके पास असलहा ज्यादा है, आपके पास पावर ज्यादा है, आप एक दुनिया की बेहतरीन आर्मी है, और इनको तो इस फौज से लड़ने का तजर्बा, इन्होंने तो ये वेपन कभी देखा नहीं है जिससे आप लड़ रहे हैं, तो क्यों टफ टाइम? उसने कहा दे फाइट टू डाई, ये लोग मौत के लिए लड़ रहे हैं और हम मौत के लिए नहीं लड़ते। क्यों? इन्होंने अपने मुल्क से वफा की कसम उठाई हुई है कि हम अपने कंट्री से वफा करेंगे, और हम लड़ रहे हैं तनख्वाह के लिए, पैसों के लिए। तो आप बताओ तहजीब याफ्ता कौन है इतने असलहे के साथ, इतनी तरक्की के साथ लड़ रहा है, इतनी पावर के साथ फिर भी शिकस्त खा रहा है? या वो ज्यादा तहजीब याफ्ता है जिसके पास खाने को रोटी नहीं, लेकिन उसे पता है कि वतन की मिट्टी है, मेरा कंट्री है, मेरे बाप दादा ने यहां जिंदगी गुजारी, मैं इस कंट्री पे किसी गैर का तसल्लुत बर्दाश्त नहीं करूंगा, और लाखों लोगों को उसने कटा दिया। तो तहजीब याफ्ता वफादार है या तहजीब याफ्ता बेवफा है? तो अब मैं आपसे एक बात अर्ज करता हूं, आखिरी बात, वक्त चूंकि पूरा हो चुका है, फिर आपको सवालात का टाइम भी देना है हमने। आप फिल्टर करें क्या चीज गोरे से लेनी है और क्या चीज हमने गोरे से नहीं लेनी है। गोरा खुदा के वजूद पर ईमान रखे ना रखे ये उनके लिए बड़ा मसला नहीं है। हम बिलीवर्स हैं, हम मानते हैं ये कायनात चाहे बिग बैंग थ्योरी के तहत बनी हो किसी, लेकिन बनी नहीं है, बनाया है किसी ने हमें। अम खुलिकू मिन गैर शैइन अम हुमुल खालिकून। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूं कि अगर ये गिलास जमीन पे गिर के टूट जाए, आप कहें मुफ्ती साहब गिलास क्यों तोड़ा, मैं कहूं तोड़ा नहीं है, टूट गया है। लेकिन अगर ये जुड़ा हुआ रखा हो, आप कहें मुफ्ती साहब आप ये टूटा हुआ गिलास आपने क्यों जोड़ा, मैं कहूं जोड़ा नहीं है, जुड़ गया है, मान लोगे आप? मैं कहूं भी करोड़ों खरबों साल में ना डार्विन की थ्योरी के मुताबिक ये जुड़ गया है। एक गिलास खुद नहीं जुड़ सकता, वसीम भाई पूरे जुड़ गए यार, कलीम भाई जुड़ गए, सत्तार भाई जुड़ गए, पूरी यूनिवर्सिटी जुड़ गई, ये कैसे मुमकिन है? ये नहीं हो सकता ऑटोमेटिकली, ये खुद ब खुद नहीं हो सकता। दाली का तकदीरुल अजीज अलीम। कुरान कहता है ये मैनेजमेंट है एक ऐसे जात की तरफ से जिसके पास कुव्वत भी है और वो हर चीज का इल्म भी रखता है, तभी ये तमाम सैयारे सितारे अपने मखसूस दायरों में तैर रहे हैं। तो मैं अपनी बात को समेट के अर्ज करता हूं कि आपको मुहज्जब इंसान बनने के लिए मजहब को फॉलो करना पड़ेगा। आप उस कल्चर के पीछे ना चलें जिसके पीछे गोरा जा रहा है, वरना ये एलजीबीटी जैसे कानून ये आपको ये वहां से लिए हमने। अब आप बताओ 98 तक यूएसए में ये होमोसेक्सुअलिटी को एक नफसियाती बीमारी समझा जाता था, लेकिन इतने लोग इसके अंदर मुब्तला हो गए क्योंकि मजहब से बगावत है ना, हमें तो मजहब रोकेगा कि ये बुरा अमल है। हम तो लोगों को बताएंगे लूत अलैहिस्सलाम की कौम इस बीमारी में मुब्तला थी, कुरान कहता है कि हमने उसको आसमान से उठा के उल्टा पटक के उस पूरी कौम को हलाक कर दिया, अल्लाह को इस अमल से गजब आता है। हमारे पास तो एक मोटिवेशन है, गोरे ने जब असेंबली में इस पर बहस की, उन्होंने कहा हम किस बेस पे लोगों को रोकें, नतीजा क्या निकला कि वो उन्होंने इसको लीगल कर दिया। कितनी बड़ी बदतहजीबी, और उस कानून में वो क्या है, लीगल है। और इसके साइड इफेक्ट पता है क्या है, गोरों ने रोना शुरू कर दिया। एक गोरे के बेटे ने कहा कि अब्बा मैं वसीम से शादी करूंगा, उनका वसीम जो भी होगा। अब वो गोरा परेशान है, यार आज तक तो जो बहू थी वो मेल हुआ फीमेल हुआ करती थी, अब जब ये वसीम से शादी करके आएगा तो मुझे क्या पता चलेगा कि मेरा बेटा अपने ससुर की बहू है या दामाद है, है भाई? और मेरी जो बहू है उसको मैं बहू कहूं या दामाद कहूं?
یہ تہذیب ہے. آپ کہتے ہو نا دنیا کی مہذب قوموں کو ہم فالو کریں گے, مہذب مہذب, اس سڑکیں صاف کرنے کی حد تک تہذیب ہے, لائن میں رکھنے کی چلنے کی حد تک, تھینک یو تھینک یو, یہ بھی اچھی چیز ہے, یہ بھی کیا کریں, فالو کریں اس میں ان کو, جو اچھی چیز ہے وہ تو ہر ایک سے لینی چاہیے. لیکن میرے بھائی جو مذہب آپ کو گائیڈ کر رہا ہے, اسلام کے پاس جو گائیڈنس ہے, ایسی گائیڈنس اس کائنات میں کسی کے پاس نہیں ہے. تبھی تو قرآن کہتا ہے تبارک الذی نزل الفرقان, اللہ وہ ذات ہے جس نے حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب نازل کی, یہ کتاب تمہیں گائیڈ کرے گی سیدھا راستہ کیا ہے اور غلط ٹریک کیا ہے. اور قرآن نے یہ بھی بتایا کہ میں جو تمہیں راستہ دکھاؤں گا, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, وہ یہ تمہاری نیچر ہے جس پہ میں نے تمہیں پیدا کیا ہے. نکاح انسان کی نیچر ہے, ہومو سیکشولیٹی انسان کی نیچر نہیں ہے, نشہ انسان کی نیچر, آپ جب تھک جاؤ سو جاؤ, یہ نیچرل ہے. تھکاوٹ میں ٹینشن میں پینا شروع کر دو, یہ نیچرل. آج یونیورسٹیوں میں بہت نشہ آ رہا ہے. اور ایک آخری بات, کیونکہ وقت بہت تھوڑا ہے, بس ایک آخری بات, دیکھو اسلام آپ کو اپنے بڑوں کا ادب سکھاتا ہے. اگر آپ گورے کو فالو کرتے ہو تو آپ بڑے کا ادب کرو نہ کرو, یہ آپ کا پرسنل مسئلہ, بدتمیزی نہ کرو بس. گورے کہتے ہیں اپنے بڑوں کے ساتھ بدتمیزی نہ کرو, ادب کرنا ہے نہیں کرنا ہے یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اسلام آپ کو جہاں جسمانی باپ کا احترام سکھاتا ہے کہ ولا تقل لہما افین, باپ اور ماں کے سامنے آپ نے اف بولو نا نہیں کرنا, وہیں روحانی استاذ کون ہوتا ہے؟ ٹیچر. ہم اپنے دور میں ٹیچروں سے مار بھی کھاتے تھے. میں نہیں مارنے کا قائل کہ ٹیچر ہاتھ اٹھائیں, لیکن ہم نے کالج میں تھپڑ کھایا اپنے ٹیچر سے. وہ گریہ کا لفظ مجھے ترجمہ نہیں آ رہا تھا, اتنی مشکل اردو پتہ نہیں مرزا غالب کی کوئی رکھ دی, گریہ تاری ہے. میں نے کہا سر کیا تاری ہے؟ وہ ایک حکیم صاحب کے پاس سے ایک آدمی گیا, ایک ادیب تھا, مرزا غالب سے کوئی تعلقات ہوں گے, حکیم صاحب سے کہنے لگے جو خدوطان معدہ میں کچھ حالات خانہ جنگی سی ہو رہی ہے. حکیم نے کہا یار شام میں سنا تھا کہ جنگ ہو رہی ہے, افغانستان میں سنا تھا, یہ تیسرا کون سا ملک ہے جہاں جنگ ہو رہی ہے؟ کہتا ہے حضرت خدوطان معدہ میں کچھ حالات خانہ جنگی سی ہو رہی ہے, مجھے کوئی دوا دیتے ہیں. وہ کہہ رہے ابے کون سے ملک میں جنگ ہو رہی ہے اور میں جنگوں کے لیے لے کے تھوڑی بیٹھا ہوا ہوں یہاں پہ. پھر پتہ چلا اس کمبخت کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے, اس کمبخت کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے. تو ہم نے تھپڑ کھایا اپنے ٹیچر سے, ہمارے دل میں اتنا سا بال بھی اپنے ٹیچر کے خلاف پیدا نہیں, ذرا بھی نہیں. وہ ٹیچر نے صحیح کیا غلط کیا یہ ان کا ہیڈ ایک ہے. ہم نے کہا یار یہ اس سے ہم سیکھتے ہیں تو کوئی بات نہیں, ایک تھپڑ کھا لو. آج ہمارے اسٹوڈنٹس انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. ہم تو بڑوں سے سنتے تھے کہ علم, دیکھو علم ظاہری طور پر آ جائے گا لیکن علم کا نور اور برکت ادب کے بغیر نہیں آتا. آپ ٹیچر کو باپ کا مقام دیں. آپ اس کو انگریز کو باپ مت بنائے بھائی, اپنے ٹیچر کو باپ بنائے آپ. تو وقت میرا مکمل ہو چکا ہے, بلکہ میں نے ٹائم تھوڑا زیادہ لے لیا. خلاصہ یہی ہے کہ تہذیب میں, روحانیت میں آپ نے اگر اسلام کو فالو نہیں کیا تو قرآن کی نظر میں آپ میں اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں رہے گا. اور یہ جوانی کے چسکے ہیں, تھوڑے دن میں ختم, اس کے بعد آگے بڑھاپا ہے. تبھی تو دیکھو ان میں خودکشیوں کا ریشو ہم سے بہت زیادہ ہے, ہمارے ہاں کم ہے ریشو. حالانکہ جو ٹینشنیں ہمارے پاس ہیں یہ ان کو دے دینا تین چار دن کے لیے, تو جو بچے ہوئے وہ بھی مر جائیں. اتنی ٹینشنوں کے باوجود بھی خودکشی کا ریشو کم ہے. وجہ اس کی یہ کہ کچھ نہ کچھ مذہب کا. تو آپ مذہب سے محبت کریں, اسلام سے محبت کریں, اسلام کو فالو کریں. اگر کوئی برائی آپ کے اندر ہے توبہ کریں, استغفار کریں, اسے چھوڑنے کی کوشش کریں. یہ نہ کہیں کہ میری نجی زندگی ہے, میری مرضی میں چلوں یا نہیں چلوں, یہ مسلمان پہ یہ جملہ اچھا نہیں لگتا. آپ لوگوں نے کوئی کوئسچن پوچھنا ہو, سوال پوچھنا ہو, پوچھ سکتے ہیں. سوالات آئے ہوئے میرے پاس, گزارش کریں کہ یہ کہہ رہے ہیں بھائی لڑکے لڑکیوں کو یونیورسٹی میں ساتھ بیٹھنے دیا جائے, کیونکہ میں تو اس کا قائل نہیں ہوں بھائی, الگ الگ بیٹھے ہیں تو اچھا ہے. لڑکے آپ کو پتہ ہے کہ وہ لڑکے پہلے ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹ بعد میں ہوتے ہیں. تو اگر کسی سے سچی محبت ہو تو اس سے بات کی جا سکتی ہے. دیکھو سارے سوالات, اب یہ سارے محبتوں کے سوال ہوں گے مجھے پتا ہے, تو یہ معذرت کے ساتھ ایک قسم کی ٹھڑک ہوتی ہے لڑکوں میں, پڑھنے کے لیے آئے ہیں تو کوئی سوال کوئی خاندانی قسم کے پوچھیں نا. اگر کسی سے سچی محبت ہو تو اس سے بات کی جا سکتی ہے اس بارے میں, اگر نہیں تو پھر کیا طریقہ ہونا چاہیے. سچی محبت صرف اماں ابا سے ہوتی ہے, باقی نہیں ہوتی کسی سے. ایک آدمی نے مجھے کہا کہ
میں نے ایک جگہ نکاح کا پیغام بھیجا مفتی صاحب اور وہ لڑکی کے بھی نہیں مان رہی, اس کے ابا بھی نہیں مان رہے اور مجھے سچی محبت ہے نا. تو میں نے کہا یار مجھے ابا کا نمبر دے دو, اس وقت میرے پاس ٹائم ہوتا تھا, اب تو اب ایسا نہ ہو سب لوگ اپنے ابا ہونے والی کے ابا کا نمبر لا کے مجھے دے دیں. تو میں کہتا ہے نہیں وہ کسی قیمت پہ نہیں مانیں گے. تو میں نے کہا پھر چھوڑ دو یار کہیں اور ٹرائی کرو, ہم تو چار ٹرائیوں کی اجازت دیتے ہیں آپ کو. تو وہ کہتا ہے کہ نہیں میں نے یہیں کرنی ہے اور میں مر جاؤں گا. پھر رونے لگا فون پہ. پرانا واقعہ ہے, اس کسی کی غیبت نہیں ہوگی انشاءاللہ اس میں. پھر مجھے کہنے لگا مجھے واقعی سچی محبت ہے. میں نے کہا یار یہ ڈرامے بازی میرے سامنے مت کرو, سچی اپنی ماں سے ہونی چاہیے جس نے تمہیں اتنے سال پالا, پیدائش سے لے کے نا جب تک بوڑھی ہو کے مر نہیں جاتی کھلاتی رہتی ہے یا نہیں ہے؟ روٹیاں پکا پکا شادی بھی ہو جاتی ہے نا آدمی کی, اکثر ماں کو زیادہ فکر ہوتی ہے کہ بیٹے نے کھانا کھایا کہ نہیں, اس سے ہو نہیں رہی, وہ ناراض ہو جائے تو کوئی اتنی بڑی ٹینشن نہیں. تو میں نے کہا محبت ہے یہ انسان ہے نیچرل ہے, مرد کی اللہ نے عورت کی طرف رغبت رکھی ہے نیچرل ہے, کو سچی جھوٹی سے تعبیر مت کرو. تو اگر یہ صاحب جن کو سچی محبت ہو گئی ہے یہ نکاح کی بات کر لیں بھائی, اگر وہ شادی پہ اگری ہیں تو ٹھیک ہے, ورنہ وہاں سے فونوں پہ گپے مارنا اور پھر گورے کیا کیا ہوتا ہے. انہوں نے کہا پہلے میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوگی ایکچولی, پھر ہم ملیں گے ڈیٹے ماریں گے. شروع میں ان کے ہاں ایسے ہوتا تھا کہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہم دونوں ایک دوسرے کو سمجھیں گے, اس کے بعد ہم شادی کی طرف جائیں گے. تو 20-20 سال سمجھنے میں لگ جاتے ہیں نا ان کے. پھر معاشرے نے سوسائٹی نے اور ترقی کی, اتنا سمجھنے لگے کہ بچے پہلے پیدا ہونے لگے سمجھنے بعد میں لگے. اب انگریزوں کے ہاں جو کلچر چل رہا ہے نا, شادی میں بچے تمبو لگا رہے ہوتے ہیں ابا اما کی شادی میں. یعنی ابا اما کی شادی اور کرسیاں کون لگا رہے ہیں کہ یار ہمارے پیرنٹس کیا. تو یار تم یہ کلچر چاہتے ہو؟ تو اصل میں شادی سے پہلے سمجھنا کسی کو پورا ممکن ہوتا ہی نہیں ہے. تو وہ جب ہی ہے جب آپ کر لیں, سمجھ میں آ رہی ہے بس ٹھیک ہے, نکاح کا پیغام بھیج دیا قبول ہو جائے سبحان اللہ بہت اچھی بات ہے, نہیں ہو جائے کہیں اور ٹرائی مارو, ٹرائی ضرور مارو. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا کرو نہیں, یہ میں اس کا قائل نہیں. اگر آپ نے شادی کرنا نکاح کرنا چھوڑ دیا تو پھر وہی ہو جائیں گے ابا مارکیٹ سے شارٹ. ابا کو ہم نے مارکیٹ سے چینی شارٹ ہو جائے بھائی, تمباکو شارٹ ہو جائے, ابا مارکیٹ سے شارٹ نہیں ہونا چاہیے, یہ بتا دوں میں آپ, یہ بہت بڑا خطرناک کام ہو جائے گا. کبھی کبھی اسلام اور اسلامی تہذیب اور اقدار پر قائم رہنا مشکل ہو جاتا ہے, ایسے میں کیا کیا جائے؟ برے ماحول میں کبھی کوئی غلطی ہونا گناہ ہو جائے تو کچھ صدقہ بھی کریں, اپنے آپ کو سزا بھی دیں, اللہ سے توبہ بھی کریں. حدیث میں آتا ہے جو گناہ کر کے توبہ کرتا ہے, توبہ کا مطلب آئندہ اللہ سے عزم کرے میں دوبارہ یہ جرم نہیں کروں گا, یا کروں گی, جو عورت ہے تو کروں گی, مرد ہے تو کروں گا, یہ اللہ سے عزم کر لے. تو حدیث میں آتا ہے تائب من الذنبی کمن لا ذنب لہ, جس نے گناہ سے توبہ کر لی اللہ کی نظر میں ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہے. تو مایوس نہیں ہونا ہے آپ نے, عادت خراب ہو گئی ہے کوئی نشے کی عادت پڑ گئی ہے چھوڑو. یار ہمارے ایک دوست کو سگریٹ کی بہت عادت ہو گئی تھی تو مجھے کہنے لگے میں چھوڑنا چاہتا ہوں, لوگ چرس پی رہے ہیں ان کو سگریٹ بری لگ رہی تھی دیکھو. تو میں نے کہا جب سگریٹ پئیں اتنے پیسے صدقہ کریں آپ. تو وہ 20 دفعہ پیتے تھے تو 10 پہ آ گئے, پھر 5 پہ آ گئے, پھر میں نے کہا اب صدقے کا ریٹ بڑھا دیں آپ, اب عادت کم ہو گئی نا, اب پیسے بڑھا دیں تو چھوٹ جاتی ہے, آپ اپنے آپ کو سزا دیں. اچھا بھائی آپ کے حساب سے کو ایجوکیشن میں کیسے سروائیو کیا جائے؟ تمیز سے سروائیو کیا جائے, نظر نیچی رکھی جائے, ہر لڑکی کو اپنی بہن سمجھا جائے, جب بات کرنی ہو تو سسٹر, بس اس سے زیادہ کوئی اور ہاں کہیں نکاح کا پروگرام ہو, یہ بھی اسلام نے اجازت دی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کیس آیا, ایک یتیم بچی تھی نو عمر, وہ کسی کو پسند کرتی تھی, وہاں شادی کرنا چاہتی تھی. اس کے جو چچا تھے, والد کا انتقال ہو گیا تھا, چچا جو ولی تھے وہ کہیں اور کسی مالدار صحابی سے نکاح کرنا چاہتے تھے. تو اس کے چچا نے اس لڑکی سے پوچھے بغیر ان مالدار صحابی سے نکاح بھی پڑھا دیا اس کا. لڑکی کو پسند تھے غریب, آپ لوگ کے فضائل بیان ہو رہے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کو جو ان کے چچا نے کرایا ہے, باپ کے بعد چچا ہوتا ہے نا, اس نکاح کو کلعدم قرار دیا اور وہاں نکاح کرایا جہاں وہ لڑکی چاہتی تھی. اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لن تر للمتحابین مثل النکاح, دو محبت کرنے والوں میں نکاح سے بہتر ہرگز کوئی چیز نہیں ہے.
तो देखो इस्लाम दीन फितरत है, हम आपको निकाह से नहीं रोकते, आपको कोई पसंद है इस्लाम नहीं, आपका गला नहीं घोटता। मैं तो माँ बाप से भी कहता हूँ यार आप खामखा की पाबंदियां मत लगाएं, तो आप निकाह का रास्ता है आपके पास। लेकिन कुरान ने कहा कि फमनी बतगा वरा अजालिक, निकाह के अलावा कोई और रास्ता आपने इख्तियार किया तो फउलाएगा हम आदून, ये अल्लाह की मुतायन करदा बाउंड्री को क्रॉस कर रहे हैं, इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी दुनिया में भी और आखिरत में भी। आपको ये काम मत करें आप। तो मर्द और औरत को अल्लाह ने भाई एक दूसरे के लिए बनाया है, तो निकाह का रास्ता इख्तियार। लूत अलैहिस्सलाम की कौम जब बदफेली में मुब्तला हुई है तो लूत अलैहिस्सलाम ने सिर्फ ये नहीं कहा कि ये अमल छोड़ो, बल्कि ये भी कहा कि हा उलाई बनाती इनकुन तुम फाइलिन, ये मेरी कौम की बेटी है इनसे निकाह करो ना तुम। आज मसला ये हो रहा है कि हम हराम से रोक रहे हैं और हलाल को आसान नहीं कर रहे। यानी एक आदमी को आप चर से भी रोक रहे हो, हीरोइन से भी रोक रहे हो और रोटी भी नहीं खाने दे रहे, आपको तो मर जाएगा ना। नहीं यानी समझ में रखा है। तो इस्लाम ने जहां हराम पे पाबंदी लगाई है वहां हलाल में वो सब भी पैदा की है, तो आप हलाल की तरफ आए। फिर भाई हम चार शादियों के लिए तैयार हैं लेकिन चार लड़कियां मिल नहीं रही हैं। आप देखो वो लड़की आपसे निकाह करेगी जिसको आपकी जरूरत होगी, जिसकी आपको जरूरत है वो नहीं करेगी, ये जहन में रखें आप। कोई भी खातून किसी से निकाह करती है अपनी जरूरत के लिए करती है। अगर आप में कोई ऐसे सुरखाब के पर लगे हुए हैं कि वो ये समझती है कि मैं इसकी दूसरी बनने के लिए भी तैयार हूं, ये इतना अच्छा आदमी है, इतना अच्छा आदमी है कि मैं इसकी दूसरी बनने के लिए तैयार हूं, वो करेगी आपसे। वो कहेगी मुझे वो इकलौता जो ना अहल हो उसमें शेयरिंग पे भी मियाँ कबूल है, ये वाला जो बहुत अच्छा है, आधा भी मिल जाए बहुत, आधा भी उस इकलौते से अच्छा है। जर्मन, मैंने अपनी जो किताब लिखी है ना एक से ज्यादा शादियों की जरूरत, उसमें ये हवाला दिया जर्मन की औरत का कि मुझे एक समझदार इज्जतदार आदमी की दसवीं बीवी बनना ज्यादा मुझे कबूल है बनिस्बत एक नाअहल की इकलौती बीवी बनने की। तो आप में अगर कोई ऐसी काबिलियत होगी कि वो खुद कहेगी कि भाई तुम मुझे दूसरी पे भी कबूल हो, तो आप अपने आप को ऐसा काबिल, गुटके मुटके छोड़ दें आप, ये पान गुटके चरस सुट्टे नंबर अच्छे आए आपके स्टडी में, आप मेहनत करें तो आपके पास खुद ऑफर आना शुरू हो जाएंगे, रिश्ते चल चल के आएंगे आपके पास, आप आगे आगे होंगे रिश्ते पीछे पीछे। क्या जन्नत में जाने के लिए हुकूक लिबाद माफ़ कर दिए जाएंगे? नहीं भाई, हुकूक लिबाद बंदों से माफ़ कराए बगैर माफ़ नहीं होते। क्या गैर मुस्लिम जो कि दुनिया में इंसानियत को फ़रोग़ देता है कलमा नहीं तो जन्नत में दाखिल किया जाएगा? इसका जवाब बहुत लंबा है, मुख्तसर जवाब दूंगा, कन्फ्यूजन पैदा होगी आप लोगों को, तो मैं सिर्फ वो सवाल पढ़ रहा हूँ जिनके क्वेश्चन जवाब बहुत मुख्तसर हैं। बहुत ही साहब मेरा आपसे सवाल है कि लड़के ने 5 साल की लड़की से निकाह किया हुआ है, वो अबे 5 साल की लड़की से, अच्छा हाँ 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 5 साल से निकाह, मैं हैरान होती मार्केट में हो क्या रहा है। तो अगर 5 साल से निकाह किया हुआ है रुखसती नहीं कर रहा, लड़का नहीं एग्री है, तो फिर लड़की कोर्ट से खुला ले सकती है। वैसे तो कोर्ट का खुला हमारी राय के मुताबिक सही नहीं है आजकल जो हो रहा है ना, लेकिन चंद कंडीशन में सही है। उसमें यही है कि लड़की ये केस दायर करेगी कि मैं अपने शौहर के साथ रहने के लिए तैयार हूँ, वो ये नहीं कहेगी कि मुझे हर सी कीमत पे खुला लेना है, ना ना ना, वो कहेगी भाई मैं तो एग्री हूँ। अब कोर्ट या तो इसको मजबूर करे कि मुझे प्रॉपर तरीके से लेके जाए, या अगर ये नहीं लेके जाता तो कोर्ट इससे तलाक दिलवाए, और ये तलाक नहीं देता तो कोर्ट मेरे निकाह को ख़त्म करे, तो ऐसी कंडीशन में ये निकाह ये कोर्ट से खुला लिया जा सकता है। वालिद साहब की वफ़ात के बाद हम सब गम से नहीं निकल पा रहे, कुछ ऐसा पढ़ने को बता दें अल्लाह सब्र की तौफीक दे, दिल से दुआएं जी। सबसे पहले तो अल्लाह आपके वालिद की मगफ़रत फरमाए, और ये आपके ख़ानदानी होने की दलील है माशाल्लाह कि आपको वालिद का गम है। आजकल ये चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं हमारी सोसाइटी में, तो ये मोहब्बत की अलामत है वालिद की। तो देखें गम ये सोचा करें कि सब ने मरना है एक दिन, ईमान पर मौत हुई है उनकी, दुनिया में ज़िंदा रहने के लिए कोई भी नहीं आया, तो ये शुक्र करें ईमान पर मौत हुई है। उसका फ़ायदा ये है कि आप उनके लिए मगफ़रत की दुआ कर सकते हैं, तो अगर आपसे कोई उनके हुकूक में कोताही भी हुई है तो आप दुआ करके उस कोताही की तलाफी कर सकते हैं, तो दुआ करें उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा, ये ऑप्शन अल्लाह ने आपको दिया है। क्रिप्टो करेंसी हलाल है या नहीं? मैंने पहले क्रिप्टो करेंसी के हलाल होने का फतवा दिया था। देखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें माहिरीन की राय का एतबार होता है। अब मिसाल के तौर पर हमसे कोई पूछता है कि ये मेडिसिन हलाल है या नहीं है, तो मैं डॉक्टरों से पूछूंगा भाई उसमें डाला क्या है, मुझे तो नहीं पता ना उस मेडिसिन में डाला क्या गया है,
तो डॉक्टर्स की तहकीक अगर ये होगी कि इसमें ये अज्जा शामिल हैं तो हम फतवा देंगे ये जायज़ नहीं है, वो कहेंगे नहीं इसमें कोई हराम जुज़ नहीं है तो हम क्या कहेंगे ये जायज़ है। तो फतवा जो हमारा चेंज होगा वो मुफ्तियों की तहकीक बदलने से नहीं, वो डॉक्टरों की तहकीक के बदलने से। क्रिप्टो करेंसी में जितने भी यहाँ पर माहिरीन हैं, डॉक्टर ईशान साहब का नाम आपने सुना होगा, उनसे हमारी मीटिंग हुई और बहुत सारे लोगों से, उन्होंने जो इसकी हमें डिटेल बताई उसके मुताबिक हमने फतवा दिया कि ये जायज़ है, वो जो डिटेल बता रहे थे। लेकिन फिर मेरा रब्ता हुआ एक बहुत बड़े टॉप 10 साइंटिस्ट में उनका शुमार होता है, यूरोप में होते हैं, हैं पाकिस्तानी, पाकिस्तानी बाहर जाके पता नहीं कितने छेक क्यों बन जाते हैं। पाकिस्तानी डॉक्टर्स जो हमारे बाहर हैं या इंजीनियर्स जो हमारे बाहर हैं वो बड़े ख़ानदानी किस्म के लोग हैं, ऐसी ऐसी पोस्टों पर बैठे हुए हैं, यहूदी उनका मुलाजिम बन के काम कर रहा होता है। तो मैं कहता हूँ यार जितने ख़ानदानी लोग होते हैं सारे कहाँ निकल जाते हैं, सारे बाहर निकल जाते हैं। यहाँ भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ख़ानदानी, ऐसा ना हो कि यहाँ के लोगों को आपको कहना शुरू कर दें। तो उनसे जब तहकीक की है तो उन्होंने कुछ और ही कहानी सुनाई है। तो मैंने कहा भाई जब आप लोग किसी एक चीज़ पर इत्तेफाक करोगे तो फिर हम फतवा देंगे इस पर, तो उन्हीं का इत्तेफाक नहीं हो रहा, वो राय उनकी चेंज हो रही है, फिर मजाक हमारा उड़ता है ना कि मुफ्ती साहब कल क्या कह रहे थे आज क्या कह रहे हैं। तो इसलिए एहतियात यही है कि ना करें, एक जुए की एक शक्ल बनती जा रही है और इसमें जो लास्ट में आएगा ना बेड़ा उसका गर्क होगा, ऐसा लगता है वल्लाहु आलम। मुफ्ती साहब दौरान नमाज अगर बुरे ख्यालात आएँ और ख्यालात इस हद तक हों कि बंदा दायरे इस्लाम से खारिज हो जाए, ख्यालात से कोई बंदा दायरे इस्लाम से खारिज नहीं होता, आने दे ख्यालात, इससे कुछ भी नहीं होता, इनको जितना टेंशन लेंगे ये और आएंगे। तो वो एक आदमी को किसी जाहिल पीर ने तावीज़ दिया, तावीज़ तो जाहिल पीर ही अक्सर दे रहे होते हैं, तो ये दिया कि और बहुत भारी भरकम लाखों रुपये फ़ीस ले ली, और वो कह रहे इतनी फ़ीस क्यों ले रहे हो, उसने कहा ये तावीज़ 100% असर करता है। उसने ले लिया कि यार अगर 100% असर है तो फिर 2 लाख भी कम है, तो वो था बड़ा होशियार। उस पीर ने कहा कि इस तावीज़ का असर जब होगा, जब ये तावीज़ लेके जब तुम घर में दाखिल होगे ना तो काले कुत्ते का तसव्वुर तुम्हारे दिमाग में नहीं होना चाहिए। अब बताओ किसके खोपड़ी में काले कुत्ते का तसव्वुर होता है, होता है ना, पीले कुत्ते का होता है ना काले, किसी के भी नहीं होता। वो पीर था होशियार। अब इसके 2-2.5 लाख रुपये खर्च हुए हैं और कह रहा है यार अगर काला कुत्ता मेरे खोपड़ी में आ गया ना उस वक्त तो ये तावीज़ क्या हो जाएगा, ज़ाया। अब ये गेट पे, अब ये कह रहे काला कुत्ता निकालो किसी तरीके से ना, फिर आ रहा है काला कुत्ता, कह रहे नहीं यार इसको झटक रहा है निकाल इसको। अब बताओ जितना निकालेगा उतना कुत्ता दिमाग में घुसेगा कि नहीं घुसेगा। वो पीर ने काम यही किया था। अब ये दरवाजे पे जाता है और काला कुत्ता घुसता है, फिर ये रिवर्स होता है यार पहले ये कुत्ता निकले दिमाग से, कुत्ते ने कहाँ निकलना था, वो तो कुत्ता है ना, वो नहीं निकला और असर नहीं हुआ, वैसे भी नहीं होना था असर कोई। तो वसवसों की हालत यह है कि जितना निकालने की कोशिश करेंगे उतना ये दिमाग में आएंगे। इनको लिफ्ट कराना छोड़ दें, आ रहे हैं ऑटोमेटिकली तो आने दें, आप अपने आप को बिजी करें, लाइफ को बिजी रखें, ये खुद ब खुद मार्केट से जैसे अंग्रेजों के यहां से अब्बा शॉर्ट हुए आपके यहां से वसवसे शॉर्ट हो जाएंगे इस तरीके से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां थी, 4 बेटियां थी भैया, तो उम्मत का इजमा है इस पर। मुफ्ती साहब सबसे पहले आपका शुक्रिया हमारे दरमियान तशरीफ लाने का, एक अरसे से सोशल मीडिया पर आपकी और इंजीनियर साहब के माबेन मुनादरे चल रहे हैं। भाई ये टॉपिक ना छेड़ें तो अच्छा है, मैं जेहलम भी जाके 43 घंटे आ चुका हूँ और फिर ऑनलाइन का भी मैं पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे चुका हूँ, भाई बैठ के सामने बात कर लो तो नहीं हो तो छोड़ दो, किस्सा मुकाओ यार, और भी गम है ज़माने में मोहब्बत के सिवा। अगर कोई भाई ये सवाल थोड़ा सा ऐसे पूछने का नहीं है बजमे में, ये जिनने पूछा है उधर छाँव में आ जाए। जानवरों की रूह कौन कब्ज़ करता है, इनके साथ मरने के बाद क्या मामला पेश आता है, जानवर मर के मिट्टी हो जाते हैं। अलबत्ता हदीस में आता है कि इतना हिसाब जानवर से लिया जाएगा कि एक सींग वाली बकरी ने बेसींग बकरी को मारा होगा तो अल्लाह उस बेसींग बकरी को सींग देंगे कि तू भी इससे इंतकाम ले ले। इसकी हिकमत सिर्फ इतनी है कि ताकि इंसानों को ये बताया जाए कि वो जानवर जो मुकल्लफ नहीं है आमाल का, जिसके पास अकल नहीं है, उसको भी मैं ये इतना इंतकाम ले रहा हूँ उससे, तो तुम्हें तो अल्लाह ने अकल दी है तुम कैसे छूट जाओगे। तो वो हकीकत में हिसाब नहीं है, बस वो ऐसे ही एक हमें बताने के लिए ताकि तुम्हें ये एहसास बेदार हो जाए कि हमारा कैसा हिसाब होगा, वरना जानवरों का हिसाब किताब नहीं है भाई। शादी के बाद अगर बीवी कहे तुम्हारे वालदैन की खिदमत मेरे जिम्मे नहीं है तो इसका क्या हल है, तो बीवी से कहें तुम्हारा इलाज मेरे जिम्मे नहीं है,
ठीक है ना, तुम्हारे भाइयों को समोसे खिलाना मेरे जिम्मे नहीं है। एक घर में फड्डा हुआ कि साले आए हुए थे, शौहर ने समोसे का नहीं पूछा, उस बेगम मियाँ बीवी का टाइट फड्डा हुआ। ये सारी चीज़ें अखलाकियात से इनका ताल्लुक है, कानून से, कानूनन तो कुछ नहीं है, कोई सास कोर्ट में केस नहीं कर सकती, शरी अदालत में भी, कि मेरी बहू खिदमत नहीं करती, लेकिन इन चीज़ों का ताल्लुक किससे है? आप बस में सफर कर रहे हैं, बूढ़ा आदमी खड़ा हो जाए तो आप उसको जगह देते हैं ना, हालांकि पैसे तो आपने दिए। एक बूढ़ा आदमी, आपके टीचर कहते हैं बेटा पानी पिला दो, आप कहें सर मैं यूनिवर्सिटी में जो आया हूँ पढ़ने के लिए आया हूँ, आपको पानी पिलाने के लिए नहीं आया। भाई अखलाकियात हैं, तो ठीक है शादी मियाँ बीवी की हुई है, उनका आपस में एक एग्रीमेंट हुआ है, उसके तहत रह रहे हैं, लेकिन दरमियान में बहुत सारी गरीबियाँ चल रही होती हैं, उनका ताल्लुक अखलाकियात से होता है, उसको पूरा करना अखलाकियात का हिस्सा। हाँ ये ज़रूर है कि बाज़ सासों ने जिस तरह बहुओं को ऐसे यरगमाल बनाया जैसे इसराइलियों ने फ़लस्तीनियों को बना लिया है, ये ठीक नहीं है। एक आदमी ने बताया मेरी बीवी रोज़ाना 18 रोटियाँ पकाती है, मैंने कहा जुल्म है यार, कह रहे मेरे माँ बाप का ऑर्डर है, देवरों के लिए भी और पता नहीं दुकान के मुलाजिमों के लिए भी, मैंने कहा आप पर लाजिम है कि आप अपनी बीवी को वालदैन से अलग करें, ये तो जुल्म है ना, तो वाजे 18 रोटियां तो तंदूर में नहीं पक रही होती, ये कौन था? तो थोड़ी बहुत जो भी एक अखलाकियात के ज़ुमरे में खिदमत आती है वो करनी पड़ेगी उसको। तो आप भी जैसे इलाज कराते हैं ना बेगम का, क्यों? इसलिए कि भाई अखलाकियात में वो बेचारी कहाँ जाएगी, तो आप कराते हैं उसका इलाज भी कराते हैं, और उसके अब्बा आते हैं तो उनको चाय भी पिलाते हैं। अब आप कहते हैं तुम्हारे अब्बा को चाय पिलाना मेरे जिम्मे नहीं है, तुम्हारे अब्बा को समोसा खिलाना मेरे जिम्मे नहीं है। एक घर दामाद बन जाओ ना, मैं अक्सर बताता हूँ, एक आदमी को किसी ने ऑफर की घर दामाद बन जाओ, उसने कहा तो बहुत बड़ी बेगैरती है लेकिन कबूल है, ठीक है ना, तो फिर तो कोई खर्चा नहीं है। अच्छा भाई बस ये हो गए सारे सवाल, तो अपना ख्याल रखिएगा, लाइन पे रहिएगा, ठीक है ना, इंशाल्लाह।